आप भी अपने वीडियोस और शॉर्ट्स को अट्रैक्टिव बनाना चाहते हो साउंड इफेक्ट का यूज करके बिना ढूंढे बिना कॉपीराइट झंझट के? अरे हाँ, बिल्कुल फ्री में। गूगल पे आपको टाइप करना साउंड क्यू, देन प्रेस करना है, देन उसके बाद साउंड क्यू वाली ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक करना है, देन डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। उसके बाद आप मैक या विंडो क्या प्रेफर करते हैं उसको इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपको माई कलेक्शन में क्लिक करना है, फ्री साउंड यूज ORG पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपने प्रेफर के हिसाब से साउंड सर्च कर सकते हैं। मैंने वो सर्च किया, देखिए ये साउंड आ गया, इसे प्ले करके चेक कर सकते हैं। इसके बाद इसे डाउनलोड करने के लिए नीचे फोल्डर टू डिस्क नाम का ऑप्शन दे रखा है, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ प्रीमियर प्रो टूल्स या फिर रिपेयर जो भी यूज करते हैं उस पर डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं। लेकिन और अगर इनमें से कोई भी सॉफ्टवेयर आप यूज नहीं करते हैं तो फोल्डर ऑन डिस्क पे क्लिक करके इसे सेव कर सकते हैं, जहाँ पर इसे कस्टम पाथ दे सकते हो कहाँ पे किस फोल्डर में आपको सेव करना है। ये मैंने सिलेक्ट कर दिया। देन उसके बाद आपको ग्रीन वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और वैसे हमारी जो क्लिप है वो सिस्टम में सेव हो जाएगी। ये देखिए, जिसे आप यूज कर सकते हैं अपने वीडियो से शॉर्ट्स में आसानी से।